नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर सुनील जीवन ज्योति क्लिनिक अमृतसर पंजाब से। हमारे यहाँ जीवन ज्योति क्लिनिक में आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा कफ सिरप का नशा छुड़ाने का पक्का इलाज किया जाता है। हमारी आयुर्वेदिक चिकित्सा प्रणाली में कफ सिरप का नशा छुड़ाने का सफल इलाज उपलब्ध है। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों के कोर्स द्वारा पुरानी से पुरानी कफ सिरप के नशे की लत बिना किसी तोड़ तकलीफ़ तथा बिना किसी कमजोरी के घर बैठे बड़ी आसानी से छुड़ाई जाती है। हमारी आयुर्वेदिक दवाइयों का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। अब आप भी कफ सिरप के नशे की लत से हमेशा के लिए छुटकारा पाएँ। हमारा आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट अपनाएं, क्योंकि आयुर्वेद में कफ सिरप के नशे की लत को छुड़ाने का सफल इलाज उपलब्ध है। मेरा पता जीवन ज्योति क्लिनिक 742 हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी, रंजीत एवेन्यू, अमृतसर पंजाब। मोबाइल 8968904612। धन्यवाद।